दोस्त अगर आपके पास ब्रदर कंपनी का प्रिंटर है और आपको बार बार मैसेज आ रहा है रिप्लेस ड्रम का, तो आपको सबसे पहले क्या करना है, फ्रंट का जो कवर है इसको है सो ओपन करना है। इसके बाद आपको ओके बटन और ऊपर का प्लस बटन दबाना है। एक बार ओके, उसके बाद ऊपर का बटन, ये ड्रम आ गया। उसके बाद आपको ओके करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको रीसेट का ऑप्शन में जाना है, उस आपका ड्रम रीसेट हो जाएगा। फिर से आपको इस कवर को क्लोज कर देना है। उसके बाद आपका प्रिंटर स्टार्ट हो जाएगा।